do this. हे गाइस, वेलकम बैक टू हैवक नेशन चैनल। तो आज हम लोग ये जो पीसी बिल्ड कर रहे हैं वो एक स्पेशल और यूनिक है। आप तो देख ही रहे हैं, ये नारुतो के थीम के ऊपर है। तो कंप्लीट पीसी तो आपने देख ही लिया, मतलब कैसा वो दिख रहा हो, उसका लुक। लेकिन जो पीसी बिल्ड का जो वीडियो है वो अभी स्टार्ट होगा। तो ये जो पीसी है वो किसके लिए है वो मैं आपको अभी इंट्रोड्यूस करने वाला। रीव एक प्रोफेशनल वैलोरेंट प्लेयर है और आज वो हमारे स्टूडियो आए हैं। लेट इंट्रोड्यूस रीव। हाय रीव। हेलो हेलो, थैंक्स फॉर कमिंग। तो रीव ने हम लोगों को सिर्फ बोला था कि ही वांट्स टू बिल्ड अ वेरी पावरफुल पीसी, और उसका बस एक ये था कि मुझे नारुतो के थीम के ऊपर चाहिए। तो जैसा आप देख ही रहे हो, कैबिनेट कंप्लीटली नारुतो के थीम के डिजाइन के ऊपर है। और जो स्पेसिफिकली उसके जो कंपोनेंट्स इन्होंने सिलेक्ट किए, उन्होंने सिर्फ बोला कि आई एम अ बिग राइजन फैन। तो उन्होंने बोला कि जो अपकमिंग लेटेस्ट प्रोसेसर है राइजन 9 7950X, वो उसके साथ ही उसको बिल्ड करना था। ओके सो ये जो कैबिनेट है ये तो ऑब्वियसली मेरा फेवरेट लियान ली O11 डायनामिक एक्सेल है। ये हमने स्टार्ट से मेरा डिसाइडेड था आई एम गोना गो फॉर द नारुतो थीम बिकॉज आई एम अ बिग नारुतो फैन। थीम वी स्टार्टेड ऑफ ऑन अ वेरी डिफरेंट नोट बट इट एंडेड अप रियली वेल। बहुत मेहनत डाली हम सब ने एंड वी एंडेड अप विद दिस long talks and everything. So this is the front. You can see Naruto in his Kurama mode, and down Naruto in his Sage mode. And if we go on the side, yeah, we can go on the side. Yeah. Let me move this. Yeah, so this is one of my most favorite pictures of Naruto, him smiling just before beating someone's. And on top we have Naruto, Jiraiya and Kurama right here. So this is the whole cabinet we have, and specs तो आपको अभी प्रमोद भाई बता ही देंगे। So we are going as I said earlier, Ryzen 9 7950X। तो ये न्यूली लॉन्च प्रोसेसर है, लास्ट वीक ही AMD ने लॉन्च किया। उसके साथ हम लोग जा रहे हैं कम्प्लीटली ROG थीम के साथ। तो ROG का वी आर गोइंग टू यूज Strix X670E gaming. Then we are going with the ROG Strix 3090. उसके बाद ROG का Ryujin 2 360. Let me show you. So this is the cooler. And हम लोग जा रहे हैं Corsair के QL 120। हम लोग 10 फैन ये पूरे पीसी में हम लोग लगाने वाले हैं। एंड उसके साथ वी हैव सेंसेई मॉड के केबल्स, एंड फिर स्टोरेज में प्राइमरी एंड सेकेंडरी वी हैव सैमसंग। वन इज 980 Pro एंड सेकेंड वन इज 970 EVO Plus। और रैम में वी हैव T-Force के डेल्टा DDR5 और उसका स्पीड है 6400 मेगाहर्ट्ज। और ये एंटायर पीसी को हम लोग यूज कर रहे हैं कूलर मास्टर का MWE गोल्ड सर्टिफाइड 1250 वॉट का पावर सप्लाई। तो चलो ये पीसी बिल्ड स्टार्ट करते हैं।
गाइज अभी यहाँ पे हम लोगों ने पूरा सेटअप रेडी किया है एज अ टेस्ट बेंच। तो अभी हम लोग यहाँ इसको बूट करेंगे। तो जो 7000 सीरीज़ और X670 चिपसेट के जो बोर्ड्स है उसका जो बूट टाइम है वो काफ़ी लंबा है, ऐसे हम लोगों ने आर्टिकल पढ़े थे। तो ये जो सेटअप है इसको हम लोग देखते हैं कि इसका टाइमिंग कितना है, क्योंकि जो मेमोरी ड्रेन का प्रोसेस है वो एक्चुअली कितना लॉन्गर टाइम के लिए जाता है वो इम्पोर्टेंट है। तो चलो ये सेटअप हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसका बूट टाइम हम लोग चेक करते हैं। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं, तो ये 1 मिनट के अंदर ही हमारा जो ये पूरा टेस्टिंग का जो मदरबोर्ड, प्रोसेसर, ग्राफिक्स कार्ड, ये सारा 1 मिनट के अंदर ही बूट हुआ है। तो ये जो बूट टाइम है वो हम लोगों ने अभी एग्जैक्ट कैलकुलेट किया। तो ये हमारा जो बूट टाइम है वो एग्जैक्ट 40 सेकेंड का है। तो फर्स्ट बूट जो हमारा हुआ था वो एग्जैक्ट 40 सेकेंड का बूट हुआ था। दैट इज़ रियली गुड थिंग। तो अभी हम लोग इसमें विंडोज़ का एक बार इंस्टॉलेशन कर लेंगे, सारी चीज़ें एक बार चेक कर लेंगे और उसके बाद फिर सेटअप करेंगे। तो गाइज अभी यहाँ पे हमारा कंप्लीट सेटअप रेडी है। विंडोज़ भी इंस्टॉल हम लोगों ने कर लिया, बायोस अपग्रेड कर लिया, इवन सारे कंपोनेंट्स हम लोगों ने चेक कर लिए। हमारे रैम भी 6400 मेगाहर्ट्ज़ पे स्टेबल चल रही है। तो सारी चीज़ें अभी रेडी है। तो बस अभी ये सारा सेटअप उठाना है और कैबिनेट के अंदर इंस्टॉल करना है। तो राजवीर चलो स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं। गाइज अभी ये कंप्लीट पीसी बिल्ड हो चुका है। सामने से भी आप देख सकते हैं हम लोगों ने ऑरेंज एंड ब्लैक स्लीव्स लगा दिए, 3090 लगा दिया, कूलर स्ट्रिक्स का कूलर है। फिर हम लोगों ने ऊपर असूस के 3 फैन और नीचे कॉर्सेयर के फैंस। सो टोटल 10 कॉर्सेयर के फैंस हम लोगों ने लगाए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 3 असूस के फ़ैन हैं। तो ये कॉर्सेयर के जो फैंस हैं वो IQ से सिंक होंगे और असूस के तो ऊपर से दिखेंगे नहीं। सो नथिंग टू वरी अबाउट इट। लेकिन हम लोगों ने पुश पुल कर लिए, तो नीचे से और साइड से फ्रेश हवा इन होगी और ऊपर से एग्जॉस्ट होगी और साइड से भी एग्जॉस्ट होगी। तो टोटल 6 और 7 टोटल 7 फैंस हम लोगों ने एग्जॉस्ट के लिए लगाए और 6 फैन हमलोगों ने इनटेक के लिए लगाए। तो आई थिंक दिस इज़ वेरी गुड एयर फ्लो, ये कैबिनेट में बहुत अच्छा होने वाला है। और अभी पीछे से भी देख लो केबल मैनेजमेंट, हम लोगों ने हमारा बेस्ट ट्राई किया है, आपने वीडियो में देख ही लिया। तो अभी जो अपना प्रॉपर थीम है उसको कर देते हैं, राइट? एक एक पैनल हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं। सो दिस इज़ द फ्रंट पैनल। कैसे? यहाँ से ऐसे, ओके।
सो दिस इज द फ्रंट पैनल। जैसे इन्होंने बोला था कि इसमें 2 मोड है, एक कुरामा मोड और एक सेज मोड। और अभी दिस इज द साइड पैनल। ये आई गेस हमारे हार्ट है सारे पैनल्स का। दिस इज नरूटो एट हिज बेस्ट। हाँ, तो सो दिस विल कम हियर। या दिस विल गोज लाइक दिस, साइड ऊपर से बस आपको नीचे पुश करना। सो दिस इज द साइड एंड दिस इज द टॉप, जिसमें आप देख सकते हैं हमारे जिराया सिंह से कुरामा है, नरूतो है एंड जिराय। ये जाएंगे टॉप पे। तो अभी ये पीसी को करते हैं चालू और इसके अंदर का आरजीबी का लुक भी एक बार देख लेते। तो हम लोगों ने इसको नरूतो के थीम में ऑरेंज और येलो शेड में हम लोगों ने इसको सेट किया है और नरूतो का जीआईएफ भी हम लोगों ने इंस्टॉल किया है। तो ये पूरा जो नरूतो का थीम है हम लोग एक बार ऑन करके आपको दिखा देते। तो राजवीर प्लीज। तो अभी ये बाय डिफ़ॉल्ट मोड में ऑन हुआ है। जब कंप्लीटली पीसी ऑन होगा तो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें जो हम लोगों ने कलर सेट किए थे आईक्यू और ओरा सिंक में, वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो लेट्स वेट। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कॉर्सेर के सारे फैंस सिंक हो गए और अभी हम लोगों ने सिंक कर लिया है। जीआईएफ भी आप देख सकते हैं नरूतो का कुरामा मोड है। तो राजवीर, आपको ये पीसी बिल्ड और ये पूरा थीम आपको एक्सपीरियंस कैसा रहा हमारे साथ? It was just a really crazy experience. Start से लेके the day I contacted you, it has been just, you know, I can't say they were downs, they were only ups and ups. We worked a lot, and finally I'm so happy. The cabinet looks insane, and अंदर का ये अब Asus का जो liquid cooler है, इसकी स्क्रीन की तो अलग ही क्वालिटी है. So the overall the setup is just a beast. थैंक यू। तो राजवीर अभी वैलोरेंट का जो मैंने बोला कि ये प्रोफेशनल प्लेयर है, तो ये न्यू यूट्यूब चैनल लॉन्च करने वाला है। तो मैं डिस्क्रिप्शन में ये लिंक डाल दूंगा और इसके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो, हमारे तो करो ही इसके भी चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में ग्रो करेंगे हम दोनों। तो चलो गाइस, एक कमेंट तो बनता है, एक लाइक बनता है नरूतो के लिए, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये पीसी बिल्ड और ये थीम कैसा लगा। और जिसको ऐसे थीम बेस्ड पीसी चाहिए प्लीज़ कॉन्टैक्ट हैवॉक नेशन। आप हमारे वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, हमारे इंस्टाग्राम पे भी जा सकते हैं, सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये पीसी कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। देख लेते हैं। तो राजवीर, क्या बटन दबा दिया मैं? ये ऊपर का रुको